100% ग्यारंटी दिया सक्सेसफुल होगी निजे ही इनकम कर तो ये स्किल बेस्ड इनकम कह गले चले आपन पाखर जदी स्किल अच्छी किंबा ताको आपन अपग्रेड करे पय चाहछन्ती बेसिक शिखि छन्ती एडवांस शिखि परबे किंबा जदी न शिखि छन्ती आसिक शिखि पारे टाइमिंग जदी कहबा कोर्स रो ड्यूरेशन कोन रहउछ सर आपन तो कोर्स ड्यूरेशन तो सर मते कहितले 30 डे भीतर रहउछ जो माने बेसिक करे पय चाहछन्ती ताको पय सेपरेट रहउछ जो माने बेसिक टू एडवांस करे पय चाहछन्ती ताको पय सेपरेट रहउछ जो माने दुकानी भाई माने अछन्ती केवल से माने जानि छन्ती जो डिस्प्ले चार्जर स्पीकर ए सब चेंज करछन्ती एडवांस होबा पय चाहछन्ती ताको पय स्वतंत्र रहउछ मात्र 5टा सीट हमर रहउछ।